जय जगन्नाथ पिलाने ए भिडियो आम आज पंचम श्रेणी नूतन इंग्राजी बहीर षष्ठ अध्याय द वाइज पैरट चतुर शुआर प्रश्न उत्तर सब करवा कौन सब क्वेश्चन सब देछि आम देखिबा एवं करवा। लक्ष्य कर एगुड़िक हूँ तार प्रश्न। प्रथम प्रश्न देछि वेयर डिड द मर्चेंट लिव। से व्यवसायी जनक कौटी रोला आम जाचु गोटे शांत गाँव में रोला। आम लिखिपर जिते भी लिख आउ थे मुझे रिमाइंड कर दूसरी किपर लिख केवल जो आंसर कहीदे ताहा ठीक नुहे। लक्ष्य कर डिड अच्छी माने ये भार्ब सहित ये मिसियो भार्ब सहित मिसिकी भार्ब V2 फॉर्म रे कन्वर्ट कर लिव रमती हम लिव मैंने बास कर लिव LIVED लिव्ड लिव लिव लिव्ड लिव ओके मैंने भार्ब टू फॉर्म हो लिव। तेणु जिते भी आंसर लिखा द मर्चेंट ये या सहित ये मिसिगले कौन हो भार्ब टू रे कन्वर्ट हो मीन्स लिव्ड हो द मर्चेंट लिव्ड ओके द मर्चेंट लिव्ड इन ए व्हाइट विलेज। नेक्स्ट व्हाट डिड ही कीप एज ए पेट। से पोष्य हिसाब से पोष्य जंतु हिसाब से कौन रखी ये से भाया देख पे डिड अच्छी मैंने भार्ब सहित या मिसेवा मिसेकी तार भार्ब टू फॉर्म को लिखा। कीप रदि आम लक्ष्य करवा कीप कौन हुए कीप केप्ट KEPT केप्ट केप्ट ओके तेरे आम कौन लिखिपर केप्ट तेरे लिखा ही केप्ट ए पैरट एज ए पेट। से गोटे शुआ को तार पोष्य जंतु हिसाब से रखी। नेक्स्ट 3 नंबर पैरट प्लीज द मर्चेंट विथ डेस। तार जो मर्चेंट बा व्यवसायी को पैरट किपरि खुशी करुला स्टोरी आउ सॉन्ग्स दुईटे एक स्टोरी आउ सॉन्ग्स कही खुशी करुला। ओके नेक्स्ट 4 नंबर वाज द पैरट हैप्पी इन गोल्ड केज। जो शुआटी गोल्ड केज सोनार पिंजरा रे खुशी थिला कि न लिखिपर आम जिते भी पुणी लिखा वाज पुणी देख लक्ष्य कर सब्जेक्ट पर को नहीं आसो ओके तापर जाइए लिखा ये नो द पैरट वाज नॉट हैप्पी इन द गोल्ड केज ये आम लिखिपर। 5 नंबर क्वेश्चन लक्ष्य कर व्हाट डिड इट रियली वांट। से प्रकृति में कौन चाहूला शुआटी जिते ये आंसर करिया पुणी या सहित मिसेवा डिड को वांट सहित मिसेने भार्ब टू हो वांट भार्ब टू हो कौन वांट वांटेड वांट वांटेड हुए ओके। तेणु आम लिखिपर इट रियली वांटेड इट्स फ्रीडम टू फ्लाई अप इनटू द स्काई। से प्रकृति तार फ्रीडम बा आजाद चाहूला। तापर 6 नंबर द मर्चेंट हैड टू ट्रैवल फार अवे व्हाट फॉर। मर्चेंट को बहुत दूर तक यात्रा करवार थिला कौन ना आम जानी गोटे बिजनेस व्यवसाय से जीवार थिला। तेणु से जिनस को आम लिखा द मर्चेंट हैड टू ट्रैवल फार अवे फॉर हिज बिजनेस ओके। 7 नंबर द पैरट वाज फॉन्ड ऑफ डैश एंड डैश। जो शुआटी कौ जिन तार प्रिय थिला डैश एंड डैश आम लिखिपर द पैरट वाज फॉन्ड ऑफ ओपन स्काइज लिखि दूसरी ओपन स्काइज एंड ग्रीन ट्रीज ओके ये दुईटा जिनस सी तार प्रिय थिला। 8 नंबर डिड द मर्चेंट लेट द पैरट गो अवे। मर्चेंट बा व्यवसायी शुआ को छाड़ापी प्रस्तुत थिला कि जदि नुह तेबे कहीं जदि हाँ तेबे कहीं ओके आम लिखिपर नो द मर्चेंट डिड नॉट लेट द पैरट गो अवे बिकॉज ही लव्ड द बर्ड डियरली एंड कुड नॉट बियर टू बी सेपरेट फ्रॉम इट। तेबे सी छाड़वा ही प्रस्तुत नथिले कहीं से बार्ड को पक्षी को बहुत भल पाउथिले एवं ताकू छाड़ी रहिबा ठीक हम ना बोली सी मन करथिले ना कि। नेक्स्ट 9 नंबर हु सेंट ग्रीटिंग टू हुम।
किए शुभेच्छा जणाइथिला काहाकु नहीं कि आम जाइछु से जो पंजुरी भितर थिबा शुआटी अन्य शुआमानकु जणाइथिला ना कि ग्रीटिंग बा शुभेच्छा जणाइथिला। आम लिखिबा द पैरट इन द केज सेंड ग्रीटिंग्स टू द पैरट इन द फॉरेस्ट। Thus, if you were the merchant, would you let the parrot fly away? जदि तुमे जड़े व्यवसायी होता तेबे तुमे से जो पक्षी को उड़िया छाड़ी था कि जदि हाँ तेबे हाँ हिसाब लिखा जदि न हिसाब लिखा पे आम सब चाहिए समस्त मंगल हो क्या भी आम जेकोसी जंतु को बंदी कर रखा कथा नुहे तेणु आम लिखिपर आम आजाद कर येस आंसर जब लिखा येस I would let it fly away because happiness and freedom are more important than keeping as a pet locked up. 11 नंबर लक्ष्य कर which parrot in the story was wise? जो स्टोरी पढ़ले किए सब अधिक चालाक थिला ना आम लक्ष्य कलु जे पैरट इन द फॉरेस्ट ये जो मैंने जंगल थे से बुद्धि देते तेणु ऑप्शन सी पाखे टिक मारिया लक्ष्य कर पे किसी पैसेज रु आंसर बाहर करने कही पैसेज टी जस्ट पढ़ुची बर्ड्स आर ब्यूटीफुल क्रिएचर्स विथ फीदर्स एंड विंग्स ड्यू टू मेनी रीजन्स मेनी टाइप्स ऑफ बर्ड्स आर इन डेंजर टू सेव दीज बर्ड्स एंड देयर स्पेसीज बर्ड सेंचुरीज हैव बीन बिल्ट देयर आर मोर देन 72 बर्ड सेंचुरीज इन इंडिया द Vedanathangal bird sanctuary located in Tamil Nadu is the oldest bird sanctuary in India. लक्ष्य कर प्लानिटी कौन कह ना भेदानथंगल हूँ सब ओल्डेस्ट द भरतपुर बर्ड सेंचुरी लोकेटेड इन राजस्थान इज द लार्जेस्ट भरतपुर हूँ लार्जेस्ट बर्ड सेंचुरी पक्षी मान जो सुरक्षा कबल तापर नलबण बर्ड सेंचुरी इज चिलिका लेक इन ओडिशा इज वेरी इंपोर्टेंट सेंचुरी फॉर माइग्रेटरी बर्ड्स जो चिलिकार अच्छी नलबण ये हूँ आम ओडिशार सबुठ भल माइग्रेटरी बर्ड्स आउ टोटाल जो देखा इंडिया के 72 नंबर्स ऑफ बर्ड सेंचुरी अच्छी ये प्रश्न से भाया ही दब फास्ट क्वेश्चन लक्ष्य कर बर्ड सेंचुरी प्रोटेक्ट डेस इन डेंजर जो पक्षी मान अभयारण्य रही पक्षी मान अभयारण्य कौ मान ना आम लिखिपर एंडेंजर्ड बर्ड स्पेसीज ओके आम लिखी दूसरी एंडेंजर्ड स्पेलिंग प्लान लक्ष्य कर एंडेंजर्ड बर्ड स्पेसीज यही मान ही कौन थाए ना बर्ड सेंचुरी क्रिएट होती इंडिया हैज अबाउट डेस नंबर ऑफ बर्ड सेंचुरी इंडिया रे केतरा अच्छी ना 72 प्लान पढ़ाला भी तुमको मेंशन करी 3 रे लक्ष्य कर द ओल्डेस्ट बर्ड सेंचुरी किए ना भेदानथंगल ओके सी हूँ ओल्डेस्ट भेदानथंगल ओके तापर द लार्जेस्ट बर्ड सेंचुरी इन इंडिया लार्जेस्ट किए भरतपुर द फेमस बर्ड सेंचुरी इन ओडिशा रे नलबण NLBAN नेक्स्ट लिसन एंड रिपीट देछि लक्ष्य तर्क द्वारा जो देखा टेल बेल एल फेल कैन सेल तापर टॉयल बॉयल ऑयल फॉयल कॉइन सॉयल ये सब देछि ये सब राइमिंग वर्ड भाया दिखाई तापर ये कौन कही लक्ष्य कर लुक एट द पिक्चर्स बिलो देयर आर 2 बर्ड्स one birds in the cage and one bird flies in off in the sky which bird would you want to be and why तुम्हें कौ पक्षी भाया हाँपाई चाहूच पिंजर रही दिन कटेवाई चाहूच ना खोला आकाश में उड़ापी चाहूच तार उत्तर ये लिखापी कहुच्छी तेणु धर आम सब कौन खोला रही चाहूँ खोला आकाश में मुक्त भाव उड़ापी आम लिखिपर I would choose to be the bird flying in the sky because it enjoys freedom.
तार स्वाधीनता पाई से आकाश रे उड़ी पारुची। तेणु आमे चाहिबा जे आमे ई सेकंड पिक्चर बढ़िया हेबा। नेक्स्ट कौन देछि टी ट्रू फॉल्स कोटा राइट कोटा रॉन्ग हमको देखिया पई कोइछि। प्रथम देछि लक्ष्य करो द रिच मर्चेंट केप्ट द पैरट इन एन आयरन केज। फॉल्स कहीं कि से गोल्डन केज रखिथिले ना कि द पैरट वाज नॉट हैप्पी इन द केज खुशी थिला कि नहीं तेणु ठीक अछि। द पैरट सेंड गिफ्ट्स फॉर अदर पैरट्स गिफ्ट्स नुहे कौन से ग्रीटिंग्स पठेइथिले तेणु ये होछि फॉल्स। द पैरट इन द फॉरेस्ट फेल टू द ग्राउंड एंड डाइड ट्रू। एठी डाइट प्लान से एक्टिंग करथिला मरी नथिला किंतु से एक्ट करथिला बा एक्शन करथिला। द पैरट इन द फॉरेस्ट वाज वाइजर देन द पैरट इन द केज ट्रू। तापरे द मर्चेंट लुक्ड आफ्टर द पैरट वेल। मर्चेंट जनक तार जो देखाशुना ठीक करुଥିଲେ ना नहीं खाଇବା ଠୁ ଆରମ୍ଭ କରି ସବୁ କିଛି ତାକୁ ଦଉଥିଲେ ଫଳମୂଳ। तापरे द मर्चेंट पुट द वार्म बॉडी ऑफ द पैरट ऑन ए चेयर। फॉल्स कहीं कि एटा को नेगी से विंडो सिल बा झरका धार रे रखिଥିଲେ। तापरे ठीक कोन देछि देखो मैचिंग करिया पे देछि हु सेड व्हाट की को स्टेटमेंट देछिंदी। तर मर्चेंट रो हम आरंभ करिया। मर्चेंट को स्टेटमेंट देछिंदी यू आर वेरी डियर टू मी। ओके मर्चेंट क्या कहते ए जो पिंजरे थी शुआ को कहते। तापरे इट हैज सेंट ग्रीटिंग फॉर ऑल। ये कथाटा क्या मन को से जो पक्षी मान को से भेटी जंगल कथाटा जहाँ कहते। तापरे मर्चेंट आउ कौन कहते आई कैन नॉट बियर टू लेट यू गो एवे। ये कथा सब किए कहते ना मर्चेंट कहते। तापरे द पैरट इन द केज कौन कही ना want to taste the joy of flying in the sky. My friend saw me how I could escape. यही कथा सब कही। द पैरट इन द फॉरेस्ट रो एठी किसी ऑप्शन नहीं तेणु एठरे आ किसी तापाई संयोग करि परिबा नहीं। 3 नंबर लक्ष्य करो रीड द टेक्स्ट अगेन। ए टेक्स्ट को पढ़िबा एवं पिक्चर को आइडेंटिफाई करिया। हम जो 4टा पिक्चर अछि को पिक्चर रे को सिचुएशन कथा डिस्क्राइब करता लिखिए 1 2 3 4 हिसाब। वन पैरट ड्रॉप लाइक ए स्टोन फ्रॉम द ट्री एंड फेल ऑन द ग्राउंड। ये हूँ केत नंबर पिक्चर अच्छी लक्ष्य कर प्लान तुम बही रे ये हूँ 3 नंबर पिक्चर अच्छी कथा लिखाई। द मर्चेंट सेड टू द पैरट दैट ही कुड नॉट बियर टू लेट हिम गो अवे। ये हूँ 2 नंबर पिक्चर ये कथा लिखाई। द पैरट बिकेम फ्री एंड फ्लीव इन द स्काई हैप्पीली। ये हूँ 4 नंबर पिक्चर पूरा लास्ट पिक्चर टू लक्ष्य कर। द मर्चेंट आस्क्ड द पैरट व्हाट ही शुड ब्रिंग फॉर हिम। ये हूँ 1 नंबर पिक्चर यार नंबरिंग करने कहता नंबरिंग कर। नेक्स्ट लेट अस राइट एटी कौन कही ना एको सीरियल लिखा क्या कौ घटना होता से जिनस को सीरियल नंबरिंग करने कही। धर फास्ट मु लिखी पैरट इन ए गोल्डन केज। ओके ये को मु 1 नंबर देली पैरट इन ए गोल्डन केज। तापरे नॉट हैप्पी नॉट हैप्पी। नेक्स्ट ग्रीटिंग टू हिज फ्रेंड्स heard the message. One parrot fell to the ground, seemed dead. छबरे pet parrots got the sad news, fell to the floor of the cage, put the body of the bird on the window sill, flew up into the sky.
ये ताकू नंबरिंग करिवो काहपर को घटना। 2 नंबर लक्ष्य कर मैच द वर्ड ग्रुप अंडर ए विथ अंडर बी याकू संयोग करवा ये गोटे फ्रेज वर्ड। लक्ष्य कर ए फ्लाइट ऑफ कौन हम आम जो जस्ट ए पढ़ले फ्लाइट ऑफ पैरट्स सहित संयोग करवा। ए पैक ऑफ वोल्स नहीं कि ए पैक ऑफ वोल्स गधिया मान झुंड को ए पैक ऑफ वोल्स कहवा। ए बकेट ऑफ कौन हो पार ना फ्लावर्स आम जिते भी दुकान को जाऊ कि मागुच कौन कहे ए बकेट ऑफ फ्लावर्स मागुच। एन आर्मी ऑफ आंट्स ए फ्लॉक ऑफ sheep ए bunch of keys चाबीर पेंथा को कौन कह bunch of keys ए swarm of bees ये हूँ महुमछी दल को कौन कह swarm of bees। नेक्स्ट 3 नंबर लक्ष्य कर बर्ड्स फ्लाई निखिल फ्लू हिज काइट द पैरट वाज फ्लोन अवे। लक्ष्य कर जो अंडरलाइन कराई फ्लाई फ्लू फ्लोन एगुड़ाक प्लान भार फॉर्म बारंबार जो तुमको से पाठ ही बुझाऊली क्वेश्चन ही बुझाए भार 1 भार 2 भार 3 मीन्स अच्छी आमर जो थाए भार 1 को कौन कह जाए प्रेजेंट फॉर्म पास्ट फॉर्म आ गोटे कौन थाए पास्ट पार्टिसिपल ये हूँ V1 V2 या कौन कह जाए V3 सेमती कहला जो ये आगे भार 1 जब देखिए फ्लाई फ्लू फ्लॉन एगुड़िक जाना दरकार सबू भार फॉर्म न जाने तुम्हें किसी इंग्राजी बुझीपर ना। ओके नेक्स्ट जी यार कौन सब प्रश्न मत देखे भार 3 फॉर्म यूज करवा केते यूज करवा ना नॉर्मली जिते हेज हैव हेड थी तापर सब भार 3 फॉर्म को आम यूज करा कहुच्छे। ओके ये लक्ष्य कर हैव अच्छी माने ये यार भार 3 फॉर्म बा पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म को आम यूज करवा। तुम्हें जब जानी तेज लिखिपर फिनिश भार 3 फॉर्म कौन हम बा पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म फिनिश फिनिश्ड फिनिश्ड। ओके तेणु लिखिपर आई हैव फिनिश्ड जे जानी भार फॉर्म लिखिपर ना लिखिपर कि तेणु भार फॉर्म निहाती जाना दरकार। सेंड कौन हम सेंड सेंट सेंट SENT। ओके भार 3 फॉर्म सब गुड़िक आई हैव टेस्ट हनी ये टेस्ट कौन हम टेस्टेड TASTED टेस्टेड। राइट रोट रिटेन रिटेन WRITTEN रिटेन। टीच टॉट टॉट TAUGHT टॉट हम। बाय बट बट जिते फास्ट पढ़ी भी तुमको एगुड़ाक कहूली लक्ष्य कर बाय बट बट। प्ले प्लेड प्लेड भार 3 फॉर्म को प्लान सब लिख तेणु निहाती जाना दरकार भार फॉर्म। नेक्स्ट ये रिअरेंज करके मेक मीनिंगफुल सेंटेंस बनवाई कहुच्छी। प्रथम लक्ष्य कर कौन दिखाई ये दिखाई या मीनिंगफुल सेंटेंस बनवा आम प्रथम आंसर हम द टाइगर हंट साइलेंटली एट नाइट ये हूँ तार राइट आंसर। तापर एलिफेंट ये जो दिखाई सजेवा प्रथम कौन करिया ना सब्जेक्ट को आम आने कथा धर यार आंसर हम सी। प्रथम सब्जेक्ट एलिफेंट्स लिव इन लार्ज ग्रुप ये गोटे तार फ्रेजटा ना कि इन फॉरेस्ट ये हूँ तार राइट आंसर। 3 को लक्ष्य कर 3 रे कौन हम ए स्पाइडर केयरफुली वेव्स इट्स वेव ये हूँ तार राइट आंसर ऑप्शन ए हूँ तार राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन 4 लक्ष्य कर क्रोकोडाइल वेट्स ये सब द साइलेंटली रिवर बैंक द नियर ये या आम सजेवा कौन हम ना द क्रोकोडाइल वेट्स साइलेंटली नियर द रिवर बैंक ऑप्शन सी राइट आंसर।
भि को लक्ष्य करिया भि को जदि लक्ष्य करिया कौन हम ए टर्टल स्विम स्लोली इन द ओशन ये हूँ तार राइट आंसर। व्हाट डज द पैरट लाइक पैरट कौन पसंद करे लाइक करूला आम लिखिपर द पैरट वाज लाइक टू फ्लाई इन द ओपन स्काइज एंड ग्रीन ट्रीज। 2 नंबर प्रश्न व्हाट डिड द पैरट डू टू मेक इट्स मास्टर हैप्पी पैरट बा शुआटी कौन करूला मास्टर को खुशी करने गप कहूला गीत गाऊला आम से जिन लिखा द पैरट टेल स्टोरीज एंड सिंग सॉन्ग टू मेक इट्स मास्टर हैप्पी। 3 नंबर प्रश्न व्हाट डिड द मर्चेंट गिव द पैरट टू इट से कौन देता देख डिड टाइम मिसे डिड आ गिव मिसे कौन गिव गेव गिवेन भार टू हूँ गेव ना कि तेणु लिखिपर द मर्चेंट गेव द पैरट टेंडर फ्रुट्स एंड चिलीज टू इट से नरम फल आ सब किसी राग लंका गुड़िक दौले खायापाई। नेक्स्ट हु डिड द मर्चेंट सी इन द फॉरेस्ट मर्चेंट बा से जो व्यवसायी फॉरेस्ट बा जंगल में क्या देखी अन्य पक्षी दल को देखी ना कि ए फ्लाइट ऑफ पैरट को देखी से जिन लिखिपर से जिन बारंबार कौन लक्ष्य कर डिड मिसिबो सी सहित सी स सीन ओके यार सब भार्ब टू फॉर्म को ये लिखापी ट्राए करिया तेणु लिखा द मर्चेंट सॉ ए फ्लाइट ऑफ पैरट इन द फॉरेस्ट। हु हेल्प द पैरट टू बी फ्री फ्रॉम द केज किए जाने हेल्प करथिले आम पुणी लिखा द फ्री पैरट्स इन द फॉरेस्ट हेल्प द पेट पैरट टू बी फ्री फ्रॉम द केज जो मैंने फ्री रे जंगल में बुलते से मैंने जो केज रे थिबा पक्षी को हेल्प करथिले। ओके रिडिल रिडिल दीजिए देखो व्हाट एलवेज रन्स बट नेभर वॉक्स ऑफन मर्मर्स नेभर टॉक्स हैज ए बेड बट नेभर स्लीप हैज ए माउथ बट नेभर इट्स व्हाट इज इट ये कौन हम पे आंसर कौन हम ना रिवर हम है भाव तो तार माउथ कौटे आसला जदिओ सी दौड़े नहीं कि चले ना मरमर गुण गुण शब्द करे कि कथा कहे ना हेज ए बेड तार रिवर बेड अच्छी ओके बट नेभर स्लीप कि शुए ना माउथ कौटा जो तार रिवर टी एंड है शेष हो तार माउथ ओके आंसर मन रख तार यार आंसर हम कौन हम ना रिवर।